अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए चिकन चीज़ पराठे की रेसिपी लेके आया हूँ। ये पार्ट 1 है, पार्ट 2 भी आएगा इसका। मैंने इसको अच्छी तरीके से मसाले को बनाया है। तो चलें स्टार्ट करते हैं, इसको बनाते कैसे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये मैंने थोड़ा सा 1.5 पाव चिकन लिया है, थोड़ा सा डेमो दिखाने के लिए। थोड़ा सा हमने मसाला बनाया है कि इसका मसाला किस तरीके से तैयार होता है। ये मैंने थोड़ा सा पानी इसके अंदर डाल दिया और गोश्त डाल दिया। इसको अच्छी तरीके से बॉयल करके इसके छिलके उतार देंगे और हाथ के इसके रेशे निकाल लेंगे, छोटी छोटी बोटियाँ निकाल लेंगे इसकी। और थोड़ा सा मैंने नमक हस्बे जायका इसके अंदर शामिल कर दिया। इसको पानी के अंदर उबाल करके इसकी बोटियाँ निकाल लेंगे दोबारा से। फिर दोबारा इसका जो प्रोसीजर शुरू करेंगे हम, मसाला किस तरीके से इसका फ्राई होता है। तो बाज़ार के साथ तो कच्चा पक्का गोश्त जो होता है वो चीज़ पराठे के अंदर डाल देते तो मज़ा नहीं आता। तो पहले अच्छी तरीके के साथ मसाले को बनाते किस तरीके के साथ हैं वो मैं आपके साथ दोस्तों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। ये बड़ा लज्जतदार बनता है। देखिए बोटियाँ हमारी गल गई हैं, इसको मैं चूल्हे से उतार लूँगा और इसकी रेशे जो है ना, छोटी छोटी बोटियाँ जो है हाथ की मदद से इसकी अलहदा कर दूँगा। मैंने साबुत ही हड्डी समेत ही इसको गोश्त में यानी कि इसको लेके इसको पानी के अंदर उबाल लिया था मैंने। अभी मैं इसको हाथ की मदद से इसके रेशे निकालने शुरू कर दूँगा। ये देखिए माशाल्लाह से ये इस तरह से बोटियाँ निकालनी इसकी। बिल्कुल आसान है इसको बनाना, मसाले को इजीली बन जाता है। इस तरीके से मैंने बोटियाँ जो है इसकी निकालनी है। हमने थोड़ा सा बनाना था सिर्फ आपको डेमो दिखाने के लिए। ये देखिए बना के मैंने रख ली इसके मैं बोल के अंदर। मैंने एक आधा टमाटर बड़ा वाला लिया है, थोड़े सा एक आधा सिर्फ प्याज लिया है। थोड़ा सा इसका मसाला बनाएंगे। ये थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट है। अब इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे हम। ये थोड़ा सा मैंने इसके अंदर ऑयल डाल दिया और इसको प्याज को हल्का सा मैं ब्राउन करूँगा। बड़ा टेस्टी बनेगा इसका मसाला। ये बारीक कटे हुए थोड़े से प्याज हैं हमारे, एक प्याज है, एक अदद प्याज है। और ये मैंने आधा चम्मच इसके अंदर लाल मिर्ची का डाल दिया। प्याज हल्के से हमारे ब्राउन हो चुके थे। ये आधा चम्मच मैंने इसके अंदर लाल मिर्ची का डाल दिया। कौन से मसाले इसके अंदर डालेंगे, ये थोड़ा सा ज़ीरा है, आधा चम्मच ये इसके अंदर मैंने शामिल कर दिया। ये थोड़ा सा कढ़ाई मसाला इसके अंदर मैंने शामिल कर दिया। ये थोड़ा मिक्स गरम मसाला है, थोड़ा सा मैंने आधा चम्मच ये भी इसके अंदर शामिल कर दिया। ये हस्बे जायका नमक है वो भी इसके अंदर मैंने शामिल कर दिया। अभी चम्मच की मदद से थोड़ा सा इसको हिला दूंगा। ये अदरक लहसुन का पेस्ट है वो भी इसके अंदर मैंने शामिल कर दिया। मसाला हमारा माशाल्लाह से अच्छी से ये फ्राई होगा। ये थोड़े से टमाटर हैं, एक बड़ा वाला टमाटर है वो इसके अंदर मैंने शामिल कर दिया। अभी इसका मसाला अच्छी तरीके से मैं फ्राई करूँगा, अच्छी तरीके से इसकी भुनाई करूँगा मसाले की। तो बाज़ार से तो आपको पता है कच्चा सा बस वो चीज़ पराठे के अंदर डाल देते हैं, उसमें मज़ा उसमें टेस्ट नहीं होता। तो मसाला इस तरीके से भुनाई इसकी करके फिर चिकन हम इसके अंदर डालेंगे। बड़ा टेस्टी और लज़्ज़तदार बनता है माशाल्लाह से। ये देखें इस तरह की जो छोटे छोटे मैंने बोटियाँ बनाई हैं वो इसके अंदर मैं डाल दूँगा। ये देखें बिल्कुल छोटी छोटी सी बोटियाँ हैं हमारे पास, वो इसके अंदर मैंने शामिल कर दी हैं। अब इसकी थोड़ी सी मैं भुनाई करूँगा। ये थोड़ी सी मैंने काली मिर्ची ली हुई है हल्की सी, आधा चम्मच वो इसके अंदर मैंने शामिल कर दी है काली मिर्ची। ये काली मिर्ची मैंने इसके अंदर शामिल कर दी, आधा चम्मच मैंने डाल दिया। अभी इसकी बनाई होगी अच्छी तरीके के साथ। ये देखिए हाथ की मदद से मैं इसको थोड़ा सा इसको क्रैश कर लूँगा अच्छी तरीके से मसाले को। ये इसके अंदर मिक्स हो गया अच्छी तरीके के साथ। ये चीज़ पराठे की रेसिपी बना रहा हूँ मैं। चीज़ पराठा समोसे की तरह होगा। ये मेरा पार्ट 1 है, इसका पार्ट 2 आएगा। इस तरीके के साथ ये बनेगा।
देखिए बन के कितना माशाल्लाह कितना प्यारा हो गया है माशाल्लाह से, कीमे की तरह दिख रहा है। ये देखो अभी कितना लज्जतदार बन गया। ये देखो हमारा एक प्रोसीजर तैयार हो गया।